दोस्तों, कलुआ के ठंड लगती है। तभी वो बहुत सारे कंबल लपेटे सो रहा होता है। तभी अन्नू चच्चा सारे कंबल फेंककर उसे बाहर लाते हैं और उसे बजाकर नल पर नहाने भेज देते हैं। तभी कलुआ नल पास जाकर ऊपर ऊपर पानी डालता है और मुंह पर पानी डालकर चला जाता है। तभी अन्नू चच्चा कलुआ को स्कूल लेके जा रहे होते हैं। तभी कलुआ की नजर जलेबी पर पड़ती है। तभी अन्नू चाचा से जलेबी लाने को कहता है और अन्नू चाचा शॉप पर से एक जलेबी उठाकर ले आते हैं। तभी कलुआ जलेबी को फेंक कर वहीं पर लौटने लगता है और अन्नू चच्चा सारी जलेबी खाने के लिए ले आते हैं और कलुआ को दे देते हैं। फिर कलुआ स्कूल आ जाता है।